अगर अल्लाह तुम्हें पसंद ना करता तो ये आजमाइशें भी बिल्कुल ना देता। दुनिया में बहुत गम और मुश्किलात हैं, लेकिन मैंने जिंदगी से एक चीज सीखी है कि अगर अल्लाह कोई गम देता है या किसी आजमाइश में मुब्तला करता है तो उसके बदले बहुत कुछ देता भी तो है। ये इंसान की गलती है कि इंसान उन नेमतों को देख नहीं पाता। याद रखो, अगर अल्लाह की तरफ से कोई मुसीबत या आजमाइश आती है तो साथ में आसानी भी आती है, जरूर आती है। यकीन करो, सब ठीक हो जाएगा।